अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद हबीब। आप मेरे चैनल देख रहे हैं हबीब ट्रक मैकेनिक। तो आज हम आपको दिखाएंगे हीनो यूरो 500 सीरीज़ FG8J। तो खैर इसका ये फ़ॉल्ट हो चुका है। तो खैर जो इसमें फ़ॉल्ट हो चुका है मतलब जो भी ट्रक हो चाहे मतलब कोई भी गाड़ी हो उसमें ऐसा फ़ॉल्ट हो सकता है। तो इसमें जो है क्लच में आवाज़ आ रही है। और क्लच में आवाज़ कैसे आ रही है, एक तो वैसे ही अगर स्टार्ट करें गाड़ी को तो उस टाइम पे छण छण की आवाज़ है, ठीक है। और दूसरा जो है जब आप क्लच दबाएं, क्लच दबाने से ही आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है क्लच दबाने से। तो इंशाल्लाह इसे चेक करेंगे, चेक करके आपको दिखाएंगे कि आवाज़ किस चीज़ की है। और इसको हमने खोलना भी है क्लच को, और क्लच के अंदर से भी आपको दिखाना है कि आवाज़ जो है अंदर की तरफ से इसमें क्या फ़ॉल्ट हो चुका है। तो इंशाल्लाह जो भी फ़ॉल्ट होगा इंशाल्लाह हमने इसको सेट करना है। और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ ज़रूर कोशिश करूँगा कि सीखने को मिले, आपको पता चले। जब भी ऐसा फ़ॉल्ट हो जाए आप मतलब आपको अंदाज़ा हो सकता है कि किस चीज़ का फ़ॉल्ट हो चुका है। तो खैर वीडियो आपको अच्छी लगे, इसमें कुछ भी आपको सीखने को मिले, वीडियो को आपने लाइक भी कर देना है, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। तो चलते हैं नीचे की तरफ से। पहले मैं आपको इसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ। क्लच दबाओ, छोड़ो, छोड़ो, दबाओ, छोड़ो। तो खैर जैसे कि मैंने आपको चेक करवा दिया है कि एक तो छण छण की आवाज़ आ रही है, दूसरा क्लच दबाने से आवाज़ आ रही है। तो ये आवाज़ किस चीज़ की हो सकती है वो तो मैं इंशाल्लाह आपको वीडियो में ही दिखाऊंगा। तो अगर आपको इसके बारे में तजर्बा है तो आपने ज़रूर कमेंट्स करके बताना है किस चीज़ की आवाज़ हो सकती है। बहरहाल मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि आवाज़ जो है इसकी क्लच की तरफ से, क्लच में फ़ॉल्ट है, गियर बक्स में नहीं है, क्लच में फ़ॉल्ट है। तो उतारते हैं इसका गियर बक्स, तो आपको दिखाते हैं अंदर से इसका क्या फ़ॉल्ट हो चुका है। तो खैर माशाल्लाह इसकी शाफ्ट भी उतर चुकी है, आप देख सकते हैं। तो इसकी तरफ से क्लच बूस्टर भी खोल दिया गया है और इसकी जो है गियर केबल भी खोल दी गई है। बाकी गियर बक्स के बोल्ट खुलने और ये बाहर निकाल देना है। चलो उतर गया। तो माशाल्लाह गियर बक्स उतार दिया गया है। तो नीचे की तरफ से चल के मैं आपको दिखाता हूँ इसका क्या फ़ॉल्ट हो चुका है। ओए होए होए, आप देख सकते हैं जो इसके फिंगर हैं वो कितना ज़्यादा कट चुके हैं। और जो क्लच दबाने की आवाज़ थी वो तो इन्हीं की थी, ठीक है, इनकी वजह से जो है आवाज़ आ रही थी। बाकी हम देखेंगे जो इसकी छण छण की आवाज़ है वो किस चीज़ की है। तो इस तरफ से अगर हम देखते हैं तो आप देख सकते हैं गियर बक्स में ये कचरा भी पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ओए होए होए, आप देख सकते हैं ये इसकी वजह से ये अपना जो फिंगर हैं बेरिंग की वजह से कट चुके हैं। और बेरिंग जो है बिल्कुल टूट चुका है, ये देखें बिल्कुल टूट चुका है। और ये आज का नहीं है, इसको काफ़ी दिन हो चुके हैं। मेरे ख्याल में ये फॉल्टेड हुआ होगा। तो जब आवाज़ आती रही होगी तो इन्होंने मतलब चलाए रखा है, तो ज़्यादा चलाने की वजह से ये बेरिंग जो है बिल्कुल अलग हो गया है। तो इसकी जो गोलियां हैं आप देख सकते हैं इसमें पड़ी हैं। और मज़ीद जो है इसका जो मतलब एक क्लच है, क्लच मुकम्मल खोलते हैं, खोल के उतारते हैं। बाकी जो इसकी छण छण की आवाज़ थी, हो सकता है कि ये जो इसकी गोलियां हैं, इसका जो कचरा है वो इसके अंदर मतलब क्लच के अंदर जाने की वजह से छण छण की आवाज़ आ रही थी। तो मज़ीद जो है इसका क्लच उतारते हैं, उतार के आपको दिखाएँगे इंशाल्लाह। तो माशाल्लाह इसका क्लच उतर चुका है, क्लच प्लेट बाहर आ चुकी है और प्रेशर प्लेट। तो अगर हम इसको चेक करें प्रेशर प्लेट को तो खैर हमने अच्छे से चेकिंग करनी है। तो पहला नंबर आप देख सकते हैं कि इसके फिंगर जो हैं ये कट चुके हैं बहुत ज़्यादा। तो फिंगर आपको मैंने दिखाया था कि बैरें इसको जब आवाज़ आती है, आवाज़ आने की वजह से बहुत ज़्यादा चलाने की वजह से ऐसे फिंगर कट जाते हैं। जब भी ऐसी आवाज़ आ जाए, जैसे कि मैंने आपको चेक करवाया था क्लच दबाने से, तो आप फ़ौरन से ही क्लच खुलवा दें। जब आप फ़ौरन से क्लच खुलवा देंगे तो ऐसे इसके फिंगर फॉल्टेड नहीं होने। तो अभी जो है हमने इसको जो भी काम करना है आपको बताना है इंशाल्लाह। तो अगर हम इसकी क्लच प्लेट चेक करते हैं, जो इसकी क्लच लाइनिंग है आप देख सकते हैं ये भी ख़त्म हो गई है, ये हमें चेंज करनी पड़ेगी।
तो बाकी इसकी तरफ से क्लच हब की तरफ से ये देखें, ये इसका हब भी ढीला हो गया है। ये देखें क्लच हब भी ढीला है, तो इसे भी हमने रिपेयर करना है, तो जिसे हम ताला भी कहते हैं, तो इसको भी रिपेयर करवाएंगे। तो बाकी जो इसका क्लच बैरिंग है, क्लच बैरिंग भी इसका निकालेंगे क्लच हब में से, तो निकाल के इंशाल्लाह इसका क्लच बैरिंग हमने न्यू डाल देना है। तो ये जी माशाल्लाह इसके लेदर ये डालने लगे हैं, और ये बैरिंग, तो बैरिंग की वजह से ये फॉल्टेड हो गया। तो ये जो है फिंगर, तो माशाल्लाह फिंगर फिटिंग हो चुके हैं, तो मुकम्मल फिटिंग करते हैं। तो खैर माशाल्लाह काम इसका मुकम्मल हो गया, तो प्रेशर भी तकरीबन पूरा हो गया होगा। हो गया प्रेशर पूरा, कितने तो है? चलो बहुत है। हाँ जी गेयर लगा। ओके छोड़ो। इसकी आवाज़ भी चेक कर लेना। क्लच दबाओ, छोड़ो, दबाओ, छोड़ो। ओके जी माशाल्लाह। हाँ जी सही है, क्लच सही है। तो माशाल्लाह बिल्कुल क्लियर हो चुका है। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इसमें कुछ भी सीखने को मिला, वीडियो को लाइक भी कर देना, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है, ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। तो हमारे यहाँ पे बारिश हो रही थी माशाल्लाह, अभी भी बादल बने हुए हैं ज़बरदस्त किस्म के। तो ओके, अल्लाह हाफ़िज़, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।